तो दूर से ही हम आज की इस वीडियो के अंदर उसको ट्रिगर करेंगे और ट्रिगर करने के बाद देखते हैं कि पटाखे जो है इस डमी का क्या हाल करते हैं। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नहीं डायनासोर खा जाएगा। हमने इस पुतले के पीछे की तरफ, इधर की साइड गाइस देखो, इधर की साइड कई सारे वीआईपी फिक्स किए हैं। यहाँ पर है, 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 यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, सब जगहों पे है। भाई जरा आप जो है एक बार ध्यान से हमारे साजन भाई को देख लो कि पहले कैसा दिखाई दे रहा है, उसके बाद में कुछ भी हो सकता है। जल्दी ध्यान से देख लो, कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है उससे पहले। तो लॉन्डो करे 3, 2, 1 रेडी हो? रेडी। तो चलिए शुरू करते हैं। 3, 2, 1